क्या आपको अक्सर सुबह उठते ही लगातार चीखें यानी स्नीजेस आती है, या थोड़ी सी धूल मिट्टी से नाक बहना शुरू हो जाता है? हम इसे अक्सर नॉर्मल कोल्ड समझकर इग्नोर कर देते हैं, पर ये एलर्जिक राइनाइटिस हो सकता है। सिंपल भाषा में कहे तो हमारा इम्यून सिस्टम हमारा बॉडीगार्ड है, पर एलर्जिक राइनाइटिस में ये बॉडीगार्ड थोड़ा ओवर सेंसिटिव हो जाता है।